1 2 3 4 सब आपस में जुड़ा हुआ है, 1 2 3 नीचे 4 5 जॉइंट्स खराब हो जाएंगे एक साथ अगर कुछ भी इम्बैलेंस होगा। हमारा काम क्या है, हम उसको वापस सेट करें। ये सेट होगा तो इनको दर्द मिटेगा, वरना ये ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ऐसे घूमता जा रहा है, इस तरफ घूम रहा है इनका स्ट्रक्चर वाइज। इसलिए इनका राइट साइड जो इलियम है वो ऊंचा आ गया और नीचे ये वाला डाउन चला गया। इसकी वजह से ये एसआई जॉइंट में कंप्रेशन आ रहा है और पेन इनको ज्यादातर पैर में जा रहा है। छोड़िए, बिल्कुल लूज, बस सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, ढीले सांस लीजिए, टू हर, हाँ शी इज फीलिंग, या सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, यस, सांस लीजिए,